चलो स्टार्ट करेंगे। वी जस्ट स्टार्ट विद द सम्स ऑफ सब्जेक्टिव टाइप वी डूइंग वन वन टाइप ईच एज इट इज वी हैव डिस्कस्ड मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन। देखते हैं क्या क्वेश्चन कह रहे हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या बोला है, द रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड और रिफ्रैक्शन फ्रॉम द सेम साउंड of light for light. The index of refraction of medium for sound is defined as the ratio of speed of sound in air to speed of sound in medium. What is the index of refraction of sound for water? So now pay attention please. Hello. Yes sir. हाँ भाई, इधर सब लोग बात सुनेंगे। What is the formula for refractive index? Refractive index का क्या formula है? बताइए। हाँ भाई। क्या formula है? Basic formula क्या है refractive index का? Velocity of sound, velocity in medium upon velocity in air. म्यू का फॉर्मूला यहाँ पर आपका हो जाएगा वेलोसिटी ऑफ लाइट इन वेलोसिटी ऑफ साउंड इन एयर अपॉन वेलोसिटी इन मीडियम। बराबर है क्या? हेलो यस सर, बिकॉज़ जनरल फॉर्मूला तो यही है ना, वीए बाय वीएम। अच्छा, व्हाट विल बी वीए? 343 एंड व्हाट विल बी वीएम? 1498। भाई अगर ये लाइट होता, दिस इज ओनली फॉर साउंड बेटा, अगर ये लाइट होता तो ऑब्वियसली आपको मालूम है कि लाइट का म्यू जो होता है वो एक से ज्यादा होता है। बराबर है क्या फॉर अ मीडियम? हेलो यस सर, बट यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ द मीडियम यू कैन सी इट विल बी लेस देन 1। अप्रोक्सीमेटली द आंसर विल बिकम 0.229 व्हिच इज लेस देन 1। बराबर है? हेलो। अच्छा, यू मस्ट बी नोइंग वन मोर थिंग, दैट व्हाट इज अ रेयरर मीडियम इन व्हिच वेलोसिटी ऑफ लाइट इज मोर, योर वेलोसिटी इज मोर, एंड व्हाट इज अ डेंसर मीडियम इन व्हिच वेलोसिटी बिकम्स लेस। सो हु विल बिकम अ रेयरर मीडियम एंड हु विल बिकम अ डेंसर मीडियम ओवर हियर? इफ यू सी, वाटर इज गोना बिकम डेंसर, रेयरर। In case of sound, sir, yeah. Sound, yes, sir. Water is rarer. Sound की बात कर रहा हूँ मैं। Yes sir. And air is denser. This is important. Please people forget. ये याद रखना। अच्छा, इसमें अभी ये A point तो हो गया। B point क्या बोल रहा है? कि what is the critical angle of total internal reflection? What is critical angle का formula? Sin C is 1 upon refractive index of denser with respect to rare, that is mu d by mu r, that is v d by v r. Hello. So what is denser in case of sound now? Air. Air is denser. Air. So isko v d ko kaise likhenge? Wahi kya? 343 upon 1498. Can I say C will be sine inverse of 0.229? Hello? Yes, sir. Yes, sir. Special case, huh? Please remember, NEET में भी आ सकता है ये। Hello? The basic concept is this. Got it? Yes, sir. Okay, this is important, sir. So we run it. Sir? हाँ बेटा। Sir, so that mu का formula that we took V air upon V medium is, that is because it's sound for light, right? V air upon, नहीं, this is general formula. Mu का formula is, oh yeah, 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 yes, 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 general only. But this is general only, बाबा. Mu का formula is general only, ना? This is for refraction, ना mu? Yes, sir. Refraction का general formula only it is. Okay. Yes, sir. Got it.
I'm coming to question number 4. Listen to me. I've selected some important question that only I'll be doing. Okay. बाकी आप लोग प्रैक्टिस करना. हम लोग ने वैसे ही बहुत सारे लेक्चर्स लिए हैं इसके ऊपर. तो आपको आ ही जाएगा. कोई बड़ी बात नहीं है. अ प्लेट और दो लेक्चर्स और बाकी. आपको मालूम है नीट के जो लेक्चर्स है वो भी बाकी है ना. उसमें ऑब्वियसली कवर अप तो हो ही जाएगा. नीट के अभी लेक्चर सब इजी रहेंगे. एकदम वन वन लाइनर्स ओनली विल बी देयर. अ प्लेट विद अ पैरेलल प्लेन पैरेलल फेस हैविंग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.8. प्लीज पे अटेंशन ओवर हियर. म्यू इज 1.8. रेस्ट ऑन अ प्लेन मिरर. सो इज रेस्टिंग ऑन अ प्लेन मिरर. द लाइट रे इज इंसिडेंट ऑन द अपर एज एट 60 डिग्री. How far from the entry point will the ray emerge after the reflection from the mirror? The plate is 6 centimeters thick. So this guy is 6 centimeters thickness. Hello? Sahi hai na? Yes. So look at this face. Can I say at M, refraction is happening? So mu, can I write it as sin I upon sin R? Hello? Yeah, so you can say mu 1 sin I 1 is equal to mu 2 sin I 2. Hello, hello, man, hello. Mu is 1.8. Yes, sir. Sin 60 upon sin R. Sin 60 is root 3 by 2. 1.8. So R, yahan se aapko 28.8 degree milega. This will be given in the bracket and the side. No need to worry about anything. आपको कोई log box इस्तेमाल करने में लेगा नहीं. अच्छा ये मिल गया मेरे को. यार मिल गया बच्चा. Hello. Yes sir. ये R आपको मालूम है तो ये भी तो R है. और ये reflection हो रहा है इसका मतलब ये भी तो R है. ये भी R है. और आपको मालूम है ये triangle देखो. अब मिल गया आपको. Trigonometry आता है आपको सबको. आपको ये पूरा distance मांगता है ना. तो आधा डिस्टेंस निकाल के डबल कर दो. अच्छा कोई बता सकता है ये एक्स कितना रहेगा. इसको एक्स पकड़ता है. सो इफ आई टेक दिस ट्रायंगल, दिस इज एक्स, दिस इज आर, दिस इज 6 सेंटीमीटर. कैन एनीवन टेल मी व्हाट विल बी एक्स आर साइन आर क्या सॉरी कितना रहेगा. सॉरी टैन आर. Yes, sir. Tan R will become X by 6. So X will become 6 tan R. Hello? Yes, sir. हमको X में मतलब नहीं है. हमको तो 2X है मतलब है ना. Will become 12 tan R. Hello? Yes, sir. 12 tan R. Tan 28.8 degree. कर सकते हो ना. Hello? Yes, sir. X ही तो चाहिए आपको. यही तो है. 2X ही तो है ये. हेलो. अरे भाई मैंने ये सब सम्स देखा है पहले. कोई नए सम्स थोड़ी है. हेलो. यस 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 सर. यस सर. क्या हुआ है यार. इतना क्या डर रहे हो. ओके. आई होप एवरीवन इज अंडरस्टैंडिंग. नो बिग डील मैन. यस सर. अब मेरी बात सुनो. हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पर. वैसे वही एक एक टाइप का एक एक सम कर लेंगे तो आपको थोड़ा आइडिया आ जाएगा. अभी पढ़ाई शुरू कर लो बराबर से. टुमारो आई विल बी टेकिंग स्ट्रेटजी मेकिंग फॉर नीट पीपल. जेई पीपल थोड़ा लेट करता हूँ मैं. नीट पीपल आई विल स्टार्ट स्ट्रेटजी मेकिंग फॉर नीट टुमारो. हाफ एन आवर लेक्चर विल बी देयर. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट लेक्चर. पढ़ाई कैसे करनी है. ओके. फिर बाद में जेई का हम लोग ट्यूजडे को कर लेंगे. ओके. वैसे ही जेई एडवांस वालों को थोड़ा मैंने बताया है. जेई मेन वालों के साथ में एक और एक ओरिएंटेशन सेशन करके पढ़ाई कैसी करनी हो मैं बता दूंगा. सो सर एडवांस शुड कम अगेन. नहीं आपको बता दिया है मैंने. बेसिक आइडिया तो दे दिया ना बेटा सब. यस सर. यस सर. ओके. तो आप बैठ के पढ़ाई करो. अभी पता तो चल गया आपको. ठीक है. इम्प्लीमेंटेशन पे ज्यादा काम करो अभी. यस सर. ओके चलो क्वेश्चन नंबर 6 पर आते हैं. एन एयर बबल इज सील इनसाइड अ सॉलिड स्फीयर. तो एक सॉलिड स्फीयर है. An air bubble is seen inside a solid sphere of diameter कितना है इसका? 4 centimeter है. उसका refractive index 1.5 है. At a distance of मेरी बुक में लिखा नहीं है. कितना सेंटीमीटर लिखा है? 1 centimeter from the surface. 1 centimeter from the surface. तो bubble suppose यहाँ पर है.
Can I write this as 1 centimeter from the surface? Yes, sir. अरे बोलो ना भाई. Yes, ये तो सेंटर है ना, ये सेंटर है ना. सेंटर का रेडियस कितना रहेगा मालूम है? 2 सेंटीमीटर, सही है ना? बिकॉज टोटल तो 4 है ना. हेलो, एकदम इजी इजी बात कर रहा हूँ यार, क्या कर रहे हो? हेलो. यस सर. यस सर. यार लास्ट लेक्चर है. यस सर. हाँ, खुश होना चाहिए आप लोग को. ठीक है. डिटरमाइन द रियल पोजिशन ऑफ द बबल इनसाइड. ओके, डिटरमाइन द रियल पोजिशन. अच्छा, इससे क्या मतलब है? अ बबल इज सीन. सीन मतलब क्या? इट इज नॉट लोकेटेड ओवर देयर. And I say this is seen, मतलब this is the apparent value. Apparent height. Apparent. Yes. बोलो ना भैया, yes or no? अच्छा, सही है? Yes sir. Yes sir. Yes sir. मतलब अगर आप यहाँ पर आँख लगाएंगे ऐसे, तो आपको bubble दिखाई देगा इधर, इधर दिखाई दिया. This is the apparent. Apparent value. मतलब ये U नहीं है, ये अपना V है. Hello. Yes sir. यू मे बी इधर किधर होगा, नीचे किधर होगा, मुझे पता नहीं है. यू ढूंढते हैं हम लोग. ठीक है. हेलो. यस सर. अच्छा अच्छा मेरा बच्चा, ये जो है वो प्लेन सरफेस है कि कर्व सरफेस है? ये जो है, ये जो है, ये जो है वो एक प्लेन सरफेस है कि कर्व सरफेस है? कर्व सरफेस. हाँ, तो प्लेन सरफेस वाला फॉर्मूला नहीं लगेगा. कर्व सरफेस के लिए अगर आपको फॉर्मूला याद है, कर्व सरफेस के लिए अगर आपको फॉर्मूला याद है, सब आता है आपको. म्यू टू बाई वी माइनस म्यून बाई यू इज म्यू टू माइनस म्यून बाई आर. हेलो. अरे यार भूल जाते हो आप लोग. हेलो. एक एक सम बराबर से पढ़ाया था कि नहीं यार, याद है कि नहीं? यस सर. यस सर. और अगर प्लेन सरफेस होता तो क्या था? म्यू टू बाई म्यू वन इंटू यू. अगर प्लेन सरफेस होता, प्लेन सरफेस होता तो फॉर्मूला क्या होता? मैंने आपको बताया था म्यू टू बाई म्यू वन इंटू यू. मगर ये प्लेन थोड़ी ही है, ये तो कर्व्ड है. Yes, sir. अच्छा चलो, हाँ अभी स्पेसिफिकेशंस पुट करते हैं हम लोग. कोई बता सकता है म्यू टू कितना है? म्यू टू कितना है? म्यू टू इज वन, बिकॉज रेज बाहर आ रही है. भैया रेज जो है ना, रेज जो है यहां से बाहर आ रही है. लाइट रेज के बारे में देखना है ना मुझे. हेलो. Yes, sir, mu two one over. Mu one. हाँ, ये थोड़ा और बेंड हो जाएगा, मैं थोड़ा करेंगे ना. ओ yes, light rays are coming out. तो यहाँ पे थोड़ा specifications बना लेते हैं. Mu two one है. Mu one कितना है? 1.5. अच्छा, u कितना है? u I don't know. V कितना है? V. अभी आपको आपको ये आपके surface है. तो ये डायरेक्शन आपने प्लस पकड़ा ना रेज ऑफ लाइट का, इंसिडेंट रेज ऑफ लाइट का. तो अगर आप इधर खड़े हो जाओ ऐसे, नहीं, और ये डायरेक्शन में नापो, तो ये डायरेक्शन में यू आएगा कि नहीं आएगा? सॉरी, वी आएगा कि नहीं आएगा? वी माइनस. यू तो जैसे का वैसे ही है, वी विल बी माइनस होगी ना. वी विल बी माइनस 1 cm. वी तो अब, यू तो अपने आप मैथमेटिक्स के जरिए आपको समझ में आ जाएगा. हेलो. यस सर. यस सर. R also minus. अच्छा, R जो है, R जो है वो सोर्स के मुताबिक कॉनकेव है. सर, तो this is like a concave mirror, right? मिरर नहीं है, कॉनकेव सरफेस. ओके. हेलो. ओके सर. ओके सर. ओके सर. अरे ऐसे ही तो है, देखो इसको अगर मैं साइड में ऐसे बनाता हूँ ना, सीधा करके, तो ऐसे बनेगा ना. यस सर. यस सर. इसमें क्या बताऊं मैं आपको, ये वी है ना, यू इधर किधर होगा ना, यू का वैल्यू मुझे पता नहीं है, यू हमेशा पीछे होगा. अच्छा, आर भी नेगेटिव है क्योंकि इंसिडेंट लाइट ऐसे है. हेलो. यस सर. अरे अभी क्या सिखाओ और क्या सिखाओ, बार बार सिखा चुका हूं. हेलो, आर क्या रहेगा? माइनस टू. माइनस टू. माइनस टू. हेलो. यस सर. यस सर. अब उसको उठा के इसमें वैल्यू में डाल दो. म्यू टू इज वन by v, v is minus 1, minus mu 1 is 1.5 by u, mu 2 minus mu 1, that is minus 1.5, minus 0.5, by r is minus 2, ye cancel, ye cancel, ye ho jayega 1/4, aur ye ho jayega minus 1, minus 1.5, so, kya ho raha hai? ये हो जाएगा माइनस वन, माइनस 1.5 बाय म्यू. हेलो.
ये कितना आता है देखो ना जरा, माइनस 1.5 बाय u 1.2 मीटर सर इज 1 + 1/4 दैट इज 5/4. हेलो, u का वैल्यू आपको आएगा माइनस 1.2 सेंटीमीटर, सही है क्या? यस सर. माइनस 1.2 मतलब पीछे है ना, ये 1 के पीछे रहेगा ना 1.2. या 0.2 मीटर बिहाइंड 0.2 u है ना, बराबर है क्या? यस सर. अभी इसमें कोई सवाल में कोई ना तो नीट के लिए भी आ सकता है या तो जेई के लिए भी आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है. हेलो हेलो यस सर. यस सर यस सर. और अगर ये सरफेस ऐसे नहीं होके ऐसे होता तो भी क्या फर्क पड़ता मुझसे? हेलो या अरे यार बोलो ना. यस सर. क्या फर्क होता, क्या क्या करता मैं इसका? आर का वैल्यू सिर्फ प्लस जिस तरफ वी रहेगा उसी तरफ यू आएगा. हेलो, दे आर लोकेटेड ऑन द सेम साइड, रिमेम्बर द स्टेटमेंट. हेलो लास्ट लेक्चर है भाई, रे ऑप्टिक्स इतना मस्त किया ना हम लोग ने के ओके इसके आगे कोई गुंजाइश नहीं है बेटा. Getting it? Hello? Yes, sir. I'm starting with question number 8 par aate hain. Question number 8 par. Ab suno ha, idhar meri baat suno please. One face of rectangular glass plate is 6 cm. Where ek rectangular glass plate hai. Iska thickness kitna hai? 6 cm. पीछे सिल्वर्ड कर दिया उसे, वन फेस इज सिल्वर्ड ना, मतलब इधर क्या बना दिया, मिरर बना दिया, प्लेन मिरर. हेलो, द ऑब्जेक्ट इज हेल्ड 8 सेंटीमीटर इन फ्रंट ऑफ द अनसिल्वर्ड सरफेस. 8 सेंटीमीटर इन फ्रंट ऑफ अनसिल्वर्ड सरफेस, ये मेरा ऑब्जेक्ट है. फॉर्म्स एन इमेज 10 सेंटीमीटर बिहाइंड द Find the refractive index of glass. Consider all three steps. All three steps मतलब क्या? पहले refraction होगा first surface से. Hello. यहाँ पर क्या होगा? Refraction होगा ना? Yes sir. यहाँ पर क्या? यहाँ पर क्या? Reflection. फिर से refraction होगा वापस आते समय. Yes sir. अरे यार बोलो इधर आके. रिफ्रैक्शन और ये जो है वो फाइनल इमेज है जो बनता है बाद में, सबसे बाद में. हेलो यस सर. अब मुझे एक बात बताओ, मैं पहले बात करूंगा फर्स्ट रिफ्रैक्शन की. फर्स्ट रिफ्रैक्शन के लिए ऑब्जेक्ट को देखना है, याद है आपको ईगल वाला सम? हेलो, अरे यार ईगल वाला सम था, फिश देख रही थी ईगल को. अरे यार तुम लोग ऐसे करेंगे तो कैसे सिखाओगे यार? इट द इमेज इज अ लिटिल बिट हायर सो अवे म्यू एच. अगर कोई चीज पानी में हो और यहाँ पर एक ईगल हो एट अ हाइट h, तो दिखाई किधर देगा वो? अब मुझे बात बताओ, अगर ये है, अभी ये सब रब कर रहा हूँ मैं, इधर कुछ जरूरत नहीं है इसका, ठीक है, इसका जरूरत नहीं है, कॉन्सेप्ट आना चाहिए. मेरी बात सुनो, अगर ये मिरर है, ये सपोज यहाँ पर, क्योंकि सेकेंड सरफेस कौन सा है, सेकेंड प्लान कौन सा है हमारा, सेकेंड क्या है? रिफ्लेक्शन. तो यहाँ पर आप पकड़ो कि यहाँ पर एक फिश है. हेलो ऐसा फिश को ऑब्जेक्ट को देखना है, तो इसको जो इमेज दिखाई देगा फिश को, वो कितना दूर दिखाई देगा?
mu is square root mu 8 plus 6 8 mu बस 8 mu from the surface प्लस जो भी डिस्टेंस हाँ प्लस वो करते हैं हम लोग पहले ये समझा क्या या या सर यस अरे भैया बोलो ना इतना अच्छा समय यार हाँ मतलब कोई भी चीज मेरे को देखो इसका ट्रिक क्या है कि जो जहां से देख रहा है उसी की तरह उसको बना दो मतलब ये ऑब्जेक्ट किधर था ये एयर में था ना हेलो हेलो तो अगर इसको ग्लास वाला देख रहा है तो इसको ग्लास में डाल दो ऑब्जेक्ट को इमेज अपेरेंटली हाइपोथेटिकली इसको ग्लास में डालना है और ग्लास में डालना है तो म्यू से मल्टीप्लाई करना है हेलो यस सर और अगर उल्टा होगा मतलब एयर वाला देख रहा रहेगा ग्लास वाले को तो डिवाइड बाय म्यू कर दो हेलो हेलो वो सेक थर्ड स्टेप होगा ना वो बाद में करते हैं हम लोग मैं खाली बता रहा हूँ यहाँ पर एयर वाले को हमको ग्लास में डालना है ठीक है तो ये होगा ये पीछे दिखाई देगा दैट इज हिट म्यू ये हो गया अभी ओके सो कैन आई से फॉर फर्स्ट रिफ्रैक्शन दिस इमेज इसको पकड़ते हैं पॉइंट पी इस पॉइंट इस सरफेस को पकड़ेंगे पी क्यों पकड़ेंगे आर एस हो जाएगा ये कैन आई से पी से लेके आई वन तक पी आई वन कितना हो गया 8 mu हेलो यस सर फर्स्ट ये जाएगा अभी अभी कहाँ जा रहा है ये इसके बाद कहाँ जाएगा अभी सिल्वर सरफेस रिफ्लेक्शन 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 फर्स्ट रिफ्लेक्शन अच्छा रिफ्लेक्शन के लिए डिस्टेंस कितना बनेगा प्लस 6 है ना भाई हां हां बिकॉज़ इट विल बी 8 म्यू प्लस 6 ना यस सर कैन आई से दिस 8 म्यू प्लस 6 इज आर आई 1 हेलो यस सर आर आर दिख रहा है भाई किधर है आर आई वन अभी ये जो आर आई वन है वो आर आई वन पीछे बताएगा मिरर के जो चीज आगे होती है वही चीज पीछे बनती है हेलो तो कहना इसे 8 mu + 6 इसको इधर दिखाई देगा हेलो ये फाइनल इमेज नहीं है मैं इसको बोलूंगा आई टू सही है क्या Yes, sir. ये हमारा i3 है जो फाइनल इमेज है तो थर्ड के बाद में होने वाला है हेलो यस सर यस सर अब ये चीज ये जो इमेज है अब जाएगी कहां से इट विल अंडरगो व्हाट सेकंड रिफ्रैक्शन टू एयर ग्लास टू एयर मतलब हाँ मतलब ये चीज ग्लास में है अब जाना है एयर में अब कैन आई से ईगल फिश को देख रहे हैं Yes, sir. Divide yes, by sir. अरे भाई बोलो यार क्या बोलू मैं आपको हेलो यस सर यस सर यस सर तो यही चीज मगर कोई बता सकता है ये कितना अंदर है ग्लास लैब के 8 mu + 6 + 6 नहीं भाई नहीं रुको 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 ओ या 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 प्लस 6 8 म्यू प्लस 6 तो मिरर से है अरे भाई ये सरफेस है ना जो पानी को सेपरेट कर रहा है इंटरफेस तो ये है मेरा यस सर करेक्ट हेलो यस सर मैं कैसे सिखाऊं आप लोग को ऑनलाइन यार हेलो यस सर सिंस वो थिकनेस भी है ना ग्लास लैब का हां क्योंकि ये एयर बाउंड्री है ना एयर टू ग्लास बाउंड्री तो ये है हेलो यस सर यस सर तो कैन आई से सेकेंड रिफ्रैक्शन अगर होगा तो 8 म्यू प्लस 6 प्लस 6 डिवाइड बाय म्यू हेलो यस सर Why divide by mu? Because अभी वो जा रहा है कौन से medium? Eagle is seeing the eagle is seeing the eagle is seeing the क्या है fish का? Fish का. I say this answer is nothing but 10 cm. अरे यही तो मेरा final image है. Final image कितने centimeter पर है? 10 cm. 10 cm. ये मजेदार समय. Hello, समझ में आ रहा है क्या आप लोगों को? Yes sir. अब हो गया answer खत्म. ये 12 plus 8 mu is equal to 10 mu. Miguel is 6 sir. क्या हो गया आंसर टू सिक्स हो गया ना म्यू कितना होता है नहीं कितना होएगा सेंटीमीटर में दिया है सर तो सेंटीमीटर में एक मिनट गलती वलती हो गई क्या ए ए ए मैंने गलती कर दी टेन नहीं है वो टेन नहीं है मैंने कौन सी गलती कर दी मैंने बहुत अच्छी गलती कर दी ये 16 है 16 भाई ये 16 है Because we are measuring from boundary. Oh yeah, yeah, yeah. Yes, sir. Correct. अरे बाबा समझ में आ रहा है क्या Yes, this is measured from here. This is 16. Hello. Yes, sir. Hello. हाँ हाँ अभी आ जाएगा सर.
अरे आ जाएगा यार, आई आना ही चाहिए कैसे. हेलो बोलो. यस सर, 3/2 कितना होता है? 1.5. गेटिंग इट? यस सर. पूरा क्लैरिटी आ गया भाई, यहाँ आना ही चाहिए. हेलो बोलो. यस सर. ठीक है चलो. So अभी इस केस, इन द फाइनल केस दैट यू हैव टेकन, वेयर वुड यू कंसीडर द ऑब्जर्वर टू बी? आउटसाइड ओनली. ऑब्जर्वर इज योर आईज आउटसाइड ओनली ना. Yeah, no, like for the first example you gave, like the fish is near the mirror that way. So in this case, no, that was the intermediate. That was the intermediate thing. That was the intermediate thing, na? Hello. Yeah. This fish is actually resembling the mirror. Hello? Yeah, that I got. Okay, that's why. But actually, the main observer is there in this side only, na? In air only, na? Yeah. Okay. Okay. मजा आएगा, बहुत अच्छा समय 13th वाला. आई एम डूइंग दैट. हेलो, ये सब ट्राई करेंगे घर पे बैठ के? हेलो प्लीज ट्राई. हेलो. यस सर. आई ऑल देयर यार, बहुत अच्छा समय. यस सर, वेयर. ओके, एक दो चीज सिखानी है, एक दो तीन चीज बस खत्म करते हैं. Fish is rising up vertically in a pond. The fish or? Yeah. वही है. And a bird which is there. दोनों की बात हो रही है. ये वही सम वही है, बट ये हम लोगों ने थोड़ा किया है, कर लेते हैं. सेम टाइप का सम है. बाकी जनरली सब सम्स आप लोगों ने किए हैं. तो यहाँ पर सपोज फिश है, ये फिश इज गोइंग अप, ऊपर जा रहा है. कितने स्पीड से जा रहा है? 470 meters per second. And not ice, a bird. क्या लिखा है यार ये? Which is diving downward. यहाँ पर एक bird है, which is diving down. Okay. Its velocity appears to be 16. क्या ही? Can I say this is the velocity of the bird with respect to fish? No. 16 सेंटीमीटर. या या या. यस सर, समझा सर. अरे रिलेटिव का मिक्स कर दिया इन्होंने. हेलो. यस सर. अरे भाई क्लियर है क्या? व्हाट इज द रियल वेलोसिटी ऑफ द बर्ड? मतलब आई नीड एक्चुअल वेलोसिटी ऑफ द बर्ड विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड. एब्सोल्यूट. ये रिलेटिव है, सही है क्या? सर, ऑब्जर्वर इज द फिश एंड ही इज सीइंग द बर्ड. हां, मतलब अगर आप फिश को रोक देंगे ना, फिश को रोक देंगे तो वो 16 का कितना हो जाएगा? 20 हो जाएगा. नहीं नहीं, 16 का 20 नहीं होगा, 16 का 12 हो जाएगा. क्योंकि वो खुद रिलेटिव है, वो खुद रिलेटिव है. हेलो. ठीक है, वो तो देखते हैं ना हम लोग. हेलो. अरे भाई वो बाद में करते हैं ना. चलो इधर तो, इधर मेरी बात सुनो यार. समझ में आ रहा है आप लोग को? हेलो. यस सर. ओके, व्हाट इज द रियल वेलोसिटी ऑफ द डाइविंग बर्ड इफ द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज 4/3? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 4/3 होने के कारण मैं सीधा सीधा दोनों को ऐड या सबट्रैक्ट नहीं कर सकता हूँ. क्यों? क्योंकि दोनों का मीडियम अलग अलग है. वो जो हम लोग काइनेमैटिक्स में सम करते थे, गाड़ियों का सम, एक ट्रक आ रहा है, दूसरा एक इंसान चल रहा है, रेन मैन प्रॉब्लम, एरोप्लेन, दोनों सेम ही मीडियम में हुआ करते थे. मगर यहाँ पे दोनों अलग अलग मीडियम में, तो लाइट का रे जो है वो बेंड हो जाएगा, तो देखने का नजरिया बदल जाएगा. हेलो. हाँ भाई, अब मेरी बात सुनो सब लोग. इसको पकड़ते हैं, इस डिस्टेंस को क्या मैं पकड़ सकता हूँ वाई, एंड इस डिस्टेंस को मैं पकड़ सकता हूँ एक्स. सही है क्या? ये तरीका है, ये तरीका ध्यान रखना है. Can I say what is minus dy by dt? 4 cm/s. अरे what is y decreasing at the rate of 4 cm/s? Yes or no? Hello. Yes sir. अरे क्या बोल रहा हूँ मैं यार, dy by dt speed ही होता है ना in the y direction, but it is decreasing or increasing? It is decreasing. So this will be the answer. Hello. Yes sir. Okay. At this instant. At this instant, the fish sees the bird at a distance of kitna? Hello? Can I say fish will see the bird here, na? Here somewhere upar. Hello? Are yaar bolo.
Yes, sir. Can I say fish sees the bird at a distance of Z, where Z will be Y plus mu X? थोड़ी देर पहले सिखाया मैंने. हेलो, दिस विल बी म्यू एक्स ना. क्या हो रहा है यार. हेलो, एट दिस इंस्टेंट व्हेन दे बोथ आर टुवर्ड्स ईच अदर द फिश सीज द बर्ड एट अ डिस्टेंस ऑफ जेड विच इज वाई प्लस म्यू एक्स. और दोनों के बीच में डिस्टेंस कम होने वाला है, मतलब दोनों का डेरिवेटिव मार सकता हूं मैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम. हेलो, सो कैन आई से डी जेड बाई डी टी की जगह माइनस डी जेड बाई डी टी माइनस डी वाई बाई डी टी म्यू कॉमन माइनस डी एक्स बाई डी टी. हेलो हेलो. यस सर. व्हाट इज डी जेड बाई डी टी? व्हाट इज जेड? व्हाट इज जेड? अरे भाई व्हाट इज जेड? नहीं, अपेरेंट अपेरेंट छोड़ो. व्हाट इज जेड? द डिस्टेंस व्यूड, the distance viewed by the fish, by the fish, fish of the bird, of the bird, barabar hai ya, distance viewed, okay, of the bird by the fish, fish. Can I say this distance is decreasing? This is okay, this is the speed of the, of bird, the bird with respect to fish, with respect to fish. Hello. Yes sir. Are bhai bolo na kya keh raha hu main, samajh rahe ho? Yes sir. What is dy by dt? The absolute speed of the fish. Yeah. अरे क्या हो रहा है? Yes. Mu times. What is dx by dt? Absolute speed of the bird. Hello. Hello. Yes. हो गया ना, value डाल दो. ये कितना है? 16. ये कितना? 4. म्यू कितना? 4/3 ई बर्ड, बराबर. हेलो, ई बर्ड मिल गया. अच्छा, ये सब करने की जरूरत नहीं है यार, ये तो लंबा मेथड है. कौन सा मेथड है? इसको क्या बोलते हैं? हेलो, सही है क्या? सही है. हेलो. यस सर. अच्छा मुझे आप एक बात बताओ, ये विद रिस्पेक्ट टू क्या दिया? ये विद रिस्पेक्ट टू क्या दिया है क्वेश्चन में? With respect to क्या दिया है भाई? Fish को दिया है ना. तो who is the observer? The fish. अब एक काम करो, fish को कितना दूरी पर दिखाई देगा bird, वो बताओ मेरे को. Fish को कितनी दूरी पर दिखाई देगा? नहीं बोलो. Mu x. हाँ, y plus mu x. Mu x will be some distance z. Okay, which is this distance is with respect to whom? The fish. एक बार डेरिवेटिव मार लो उसका, ये सब करने की जरूरत नहीं है. अरे ये इसको, इसका सबका डेरिवेटिव ले लो. व्हाट इज डी वाई बाई डी टी? वेलोसिटी ऑफ फिश. म्यू एक्स. व्हाट इज एक्स? वेलोसिटी ऑफ द बर्ड. बर्ड. एंड दिस इज द वेलोसिटी ऑफ द बर्ड विद रिस्पेक्ट टू द फिश. अच्छा अच्छा, एक मिनट, ये छोड़ो, ये सब छोड़ो. सपोज बर्ड देखता होता फिश को, ए सपोज ये नहीं दिया होता, ये दिया होता है यहां पर द वेलोसिटी ऑफ द फिश दिया रहता विद रिस्पेक्ट टू बर्ड. अरे समझा क्या? Yes, sir. तो मैं कौन सा फॉर्मूला लिखूंगा? मैं लिखूंगा z will become x plus y by mu. अच्छा, इसका एक बार डेरिवेटिव मार लेंगे तो ये हो जाएगा वेलोसिटी ऑफ द फिश विद रिस्पेक्ट टू बर्ड. x क्या है? वेलोसिटी ऑफ द बर्ड प्लस वेलोसिटी ऑफ द फिश बाय म्यू. यस सर. हेलो, कुछ हार्ड है क्या? हेलो. अंडरस्टूड और नॉट सर? तो यार समझा क्या मेथड? हेलो, वेलोसिटी ऑफ द बर्ड द आंसर इज कमिंग 9. वेलोसिटी, हां, वेलोसिटी ऑफ द बर्ड द आंसर इज कमिंग 9 सेंटीमीटर. बराबर है, करेक्ट. एक्चुअली तो कम से ट्रैवल कर रहा होगा ना. इट्स करेक्ट ओनली ना. यस सर. इन एक्चुअल इट विल बी लेसर ओनली. या Obviously it will be less only, ना? दिखेगा ज्यादा क्योंकि वो भी तो फोर से जा रहा है ना ऊपर. अरे यार बोलो क्या करूं अभी मैं इसका. हेलो. दिस इज द केस. आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड.
Hello. Well, I've understood. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Okay. चलो 17 पर आते हैं. मुझे ये ना एक चीज और सिखानी है, वो नई चीज है. फिर हम लोग नेक्स्ट वीक से ना भाई, आई एम स्टार्टिंग विद, क्या बोल रहा था मैं, क्या स्टार्ट करना है, मैं खुद भूल जाता हूँ यार. वो 19 इयर्स के पेपर स्टार्ट करना है और 32 इयर्स पीएमटी स्टार्ट करना है. हेलो हेलो. यस सर. एवरी वीक 1 to 2 times आई विल बी टेकिंग. पहले हम लोग 2020 सब खत्म करेंगे, फिर 2019 पे आएंगे. गेरेंगे ना? ओके. यस सर. आराम आराम से करेंगे, तब तक आप लोग अपना पोर्शन खत्म करो फटाफट. ठीक है? नहीं, आपको सब आता ही रहेगा. क्वेश्चन नंबर 17 आई एम डूइंग. अ पैरेलल बीम ऑफ रेज आर इंसिडेंट ऑन अ कन्वर्जेंट बीम ऑफ फोकल लेंथ 40. तो यहां पर एक कन्वर्जेंट बीम है. पैरेलल रेज ऑफ लाइट आर कमिंग. क्या होगा पैरेलल रेज ऑफ लाइट के साथ में, क्या होने वाला है? मालूम ही है सबको, इधर मिलने वाला है, ये फोकस पे मिलेगा. कन्वर्ज एट द फोकस. तो ये कन्वर्ज एट द फोकस, सही है क्या? ये उसका फोकस. Yes, sir. अब क्या बोल रहा है ये आगे? फोकल लेंथ कितना है इसका? 40 सेंटीमीटर. हेलो, डू यू अग्री? यस सर. वेयर अ डाइवर्जेंट लेंस शुड बी प्लेस्ड विद अ फोकल लेंथ 15 प्लेस्ड फॉर द बीम टू रिमेन पैरेलल आफ्टर पासिंग थ्रू द टू लेंथ. मजा आएगा, बहुत मजा आएगा. सेकंड वाले का फोकल लेंथ कितना है? 15. अच्छा, मुझे मालूम है कि अगर डाइवर्जेंट लेंस होता है और अगर रेज उससे ऐसी आती है, सुना मेरी बात अभी, ये इंडिपेंडेंटली मैंने आपको सिखाया था, और अगर फोकस पे मिलती है, ये ऑब्जेक्ट है मेरा, तो इट विल इमर्ज पैरेलल. यस सर. कैन आई से आई हैव टू इनकॉर्पोरेट दिस ओवर हियर? हेलो. यस सर. कितना फोकस है उसका? 15. तो कैन आई से अगर 15 सेंटीमीटर दूर, अंडरस्टूड? मैं यहाँ पर एक, यहाँ पर एक डाइवर्जेंट लेंथ, तो दोनों के फोकस सेम हो जाएंगे ना बच्चा. हेलो हेलो. तो ये जो रेज आ रहे हैं, तो पहले वाले का भी फोकस है एंड दूसरे वाले का भी फोकस है, तो कैन आई से द रेज विल इमर्ज पैरेलल? हेलो. अरे भाई क्या बोल रहा हूँ मैं, समझ में आ रहा है क्या? नहीं समझा, फिर से सिखाऊ? हेलो, क्या हो गया, कनेक्शन उड़ गया? यस सर, इट विल इमर्ज पैरेलल, बट सर देयर विल बी अ लाइक द बीम विल बिकम थिनर ना. बीम विल बिकम थिनर, उससे क्या क्या मतलब, क्या है उससे? अच्छा, आप तो सर वी हैव टू कीप बोथ फोकस एट द सेम पॉइंट, राइट? वी कांट चेंज दैट. हां, बोथ फोकस यू हैव टू कीप, बट ये तो पता है ना. हेलो. यस सर. Yes, sir. Okay. So here, what do we want? We want the rays to emerge parallel ke same to same chahiye. Nahin, we want the rays to emerge parallel. Dekho. Achha, okay, okay. Dekho. Yaar, idhar meri baat suno. Idhar meri baat suno. Convex lens agar hota hai, ye kya hota hai? Ye aise hota hai. Ye kaun sa focus hai? Ye F1 hai ke F2 hai? F1. F2. Oh, sorry. F2. Aray, yaar, bhool mat jao, yaar. Aap log aise karte ho. Yes, sir. और ये जो है, ये जो है, ये जो है, ये कौन सा एफ है? फर्स्ट फोकस है ना ये? Yes, sir, क्या yes, sir. कह रहा हूं मैं, क्या कह रहा हूं मैं? तो कैन आई से F2 ऑफ कॉन्वेक्स शुड कोइंसाइड विद, कैन आई से सेकंड फोकस ऑफ कॉन्वेक्स शुड कोइंसाइड विद द फर्स्ट फोकस ऑफ कॉनकेव? यस सर. यस सर. पर यार अभी क्या सिखाऊं, अभी मैं पूरा तो बता दिया था मैंने यार. हेलो. ये कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इसके लिए मैंने सिलेक्ट किया इसको. समझा क्या आपको? यस सर. यस सर. मतलब इसके, एक मिनट, एक मिनट बेटा सुनो. क्या है सर? इसके लिए इट इज वर्चुअल ऑब्जेक्ट, सही है क्या? तो वर्चुअल ऑब्जेक्ट ही तो बनाना है मुझे यहाँ पर इसके लिए, और इमेज ऐसे बनेगा ना. हेलो. यस सर. यस सर. हाँ अभी पूछो, क्या पूछना है? So, can they ask something like, you know, the rays are coming parallelly and they want like, matlab, वैसे ही जाना चाहिए. It shouldn't like, the beam should not get narrower or thicker. तो it should be retracing its own path. तो रास्ते में आपको mirror लगाना पड़ेगा. Hello. अच्छा. So, like, could you आपको show? Concave mirror, या तो आपको concave mirror या तो convex mirror लगाना पड़ेगा. Understand? Yes. Sir, no. I'm saying ke it is coming parallelly. Matlab, some if it's going towards the right, then it should go towards the right only, but the beam should not get narrower or thicker.
अरे भाई नैरोवर और थिकर जी जनरली रिफ्लेक्शन में ऑब्जर्व तो होगा ही. एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट विल हैपन व्हेन इट टचेस अ सरफेस. तो उसे पॉसिबल ही नहीं है आप जो कह रहे हो. वो सिर्फ केस जो होता है वो टीआईआर के केस में होता है. पॉसिबिलिटी है ही नहीं है आपके पास. मैं और एक क्वेश्चन करूंगा आपको समझाने के लिए. यू विल अंडरस्टैंड. क्वेश्चन नंबर 19 पे आते हैं हम लोग. हेलो आई ऑल अंडरस्टैंडिंग ना क्या कह रहा हूँ यार मैं. हेलो क्या है सर समझ गया सर. मैंने ओके रैंडमली सिलेक्ट किए क्वेश्चन बिकॉज़ मैक्सिमम चीजें. हाँ बेटा सर आयरन लाइक व्हाट डज आयरन मीन बाय नैरो और थिकर लाइक द विड्थ ऑफ द लाइट व्हिच कम्स आउट इज इंटेंसिटी इंटेंसिटी एंड एम्पलीट्यूड शुड बिकम लेस बट वो पॉसिबिलिटी है ही नहीं. एम्पलीट्यूड चेंज होता ही है डेंसर और रेयर. कल ही तो किया था एडवांस के अंदर यार. यस सर यस सर माइनस v1 अपॉन vm प्लस यू चेंज होगा भाई. हेलो यस सर यस सर. वो चाहे साउंड हो के लाइट हो से क्या फर्क पड़ता है. वेव फिनोमेना है ना दोनों को. क्वेश्चन नंबर 19 डिटरमाइन द पोजीशन ऑफ द इमेज प्रोड्यूस्ड बाय एन ऑप्टिकल सिस्टम कंसिस्टिंग ऑफ कॉनकेव मिरर ऑफ फोकल लेंथ 10 एंड अ कन्वर्जेंट लेंस. हां हां मजा आएगा. दो चीज है. कौन सी दो चीज है. एक कॉनकेव मिरर है और एक क्या है कन्वर्जेंट लेंस. द डिस्टेंस फ्रॉम द मिरर टू द लेंस इज 30 and from the lens to the object is 40. मैं पहले बना लेता हूँ आपको समझ में आ जाएगा एकदम easy है. देखो पहले lens है. lens से object की दूरी कितनी है. 40 centimeter. ये object है और यहाँ पर mirror है. कौन सा mirror है. hello concave यार क्या बोलता है. hello ये yes, कितना sir, है sorry. कितना distance है. The distance from the mirror to the lens is 30. Okay. Yes, sir. And the lens to the object. Consider only two step. Two step मतलब lens पहले जाएगा और बाद में क्या होगा? Mirror होगा. बराबर है क्या? वापस lens से नहीं जाना है. मतलब first step lens, second step mirror. Clear है? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. अच्छा पहला step lens है. तो स्टेप वन लेंस. लेंस से क्या होगा. कौन सा लेंस फॉर्मूला. लेंस फॉर्मूला क्या बोलता है. 1/v + 1/u + 1/f. हेलो यार फोकल लेंथ 10 है ना इसका. तो 10 10 ही होगा ना. चलो बोलो यू वी कितना है. चल जल्दी प्लस माइनस साइन के साथ जल्दी जल्दी बोलो. यू इज माइनस 40. वी यू इज यू कितना है. माइनस 40 ना सर. The distance from the mirror to the lens is 30 and from the lens to the object is 40. Consider two. The focal length of the lens is 20 cm, sir. And focal length of the mirror kitna hai? Plus 10. मिरर कौन सा मिरर है. अरे सॉरी माइनस 10 सॉरी सॉरी. सही है. मेरी बात सुनो. ये करने की जरूरत नहीं है. थोड़ा गौर से देखो. लेंस के कितने डिस्टेंस पर ऑब्जेक्ट रखा है. 2f पर रखा है. 2f पर. अरे मजा आ गया. हेलो यस सर यस सर यस सर. अरे कुछ ये सब करना नहीं है. टाइम पास ही है. कैन आई से ऑब्जेक्ट इज एज. ऑब्जेक्ट इज एट सी. तो इमेज विल आल्सो बी एट सी ना उस साइड पे ना. यस सर यस सर. मतलब पहला इमेज जो आएगा वो 40 पे आएगा. वो इनवर्टेड इनवर्टेड नहीं है. पॉइंट ऑब्जेक्ट है. छोड़ दो ना. यस सर. ओ हां हां. कैन आई से दिस इज I1. यस सर. अरे क्या बोल रहा हूं मैं. 40 इधर तो 40 उधर ना. यस सर यस सर. हेलो यस सर. द इमेज ऑफ द फर्स्ट इज द ऑब्जेक्ट ऑफ द सेकंड. अब मजा आएगा. मजा आएगा. तो मेरी बात सुनो जरा. अब ये लेंस का काम खत्म. अब कौन सा काम शुरू. मिरर का फॉर्मूला क्या है. लेंस फॉर्मूला क्या है. मिरर फॉर्मूला क्या है. 1/v - 1/u = 1/. v तो पता है नहीं. u कितना है. इंसिडेंट रे ये है. हेलो इंसिडेंट रे का डायरेक्शन ये है प्लस. ये तो इधर ही रहेगा. हेलो तो u कितना है. u प्लस 10 है ना. अरे भाई ये यहाँ से अगर आप इधर खड़े हो जाए ये तो इंसिडेंट रे है. तो u तो ये हुआ ना. u कितना हुआ. u प्लस 10. प्लस 10. अच्छा मिरर फॉर्मूला
बराबर है सर इट्स 1 बाय v प्लस 1 बाय u प्लस 1 बाय आई एम सॉरी यार सॉरी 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 भाई सॉरी 1 अपॉन माइनस सही है यस सर यस सर 1 बाय v कितना बनता है कितना बनेगा ये माइनस 1 बाय 5 माइनस 5 मतलब किधर बनने वाला है इन फ्रंट ऑफ द बिल माइनस 5 मतलब पीछे बनेगा ना उसके हेलो हां वो यस सर This is the final image. Got it? Hello? Yes, sir. Yes, sir. और अगर इसका बोल रहा है consider ray diagram, plot the image also. मतलब ray diagram, ray diagram भी बनाओ. ठीक है, बनाते हैं हम लोग ray diagram. क्या फर्क है? देखो, इधर से ray चला. चला कि नहीं चला भाई? Yes, sir. इसका मिला किधर? इसका image कहाँ मिला? इधर मिला. I won. मगर इसके बाद में तो डॉटेड डॉटेड हो जाएगा yes, अरे भाई यस और नो नहीं से ये तो मिरर है मिरर को रिफ्लेक्ट मार के इधर ही आएगा ना वो सर ब्यूटीफुली एक्सप्लेन्ड व्हाट हैपेंड बोलो हेलो अरे मिरर है सो इमेज इज रियल ना हां हां फाइनल वन क्या फाइनल इमेज गेटिंग इट क्योंकि यहां पर अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा यहां पर किधर इसका माइनस टेन पर तो ये इसका नॉर्मल बनेगा ना ऐसे तो आपको तो मालूम है ना ये थीटा तो ये भी थीटा हेलो यस सर क्या बोल रहे हो और डायग्राम खराब हो जाएगा अभी अंडरस्टैंड बोलो yes, यार यस सर यस सर यस ठीक है यार बोलो हेलो क्या यार सर अब एक दो सम और करते हैं दो सम और सिखाता हूँ 23 वहाँ ये आ चुका है जेई में आ चुका है एक बार ये वाला नीट वालों को भी सबको कंफर्टेबली लग रहा रहेगा इतने लेवल तक अगर हमने पढ़ा है तो आता ही रहेगा यार प्रॉब्लम नहीं है अच्छा नीट वालों के आज के कुछ पांच के सम्स रॉन्ग थे I have told Vakar, he will correct it and he will give you the marks for that thing. Don't worry. So generally, jin logo ko 140, 150 mila hai, unko generally 170 tak pahunch jayega. Hello? Hello? Yes, Ashna, ji, you all have given the exam, I think so. Clear, Anna? Yes, sir. So I have told him, he'll correct it and update the marks again. Chalo, aage badhte hain. A ray of light is incident on the left of a vertical face of a general glass cube of refractive index mu 2, as shown in the figure. The plane of incidence is the plane of the page, and the cube is surrounded by liquid of refractive index mu 1. Now, this is mu 1. Hello? Sahi hai kya? Yes, sir. Mu hai, n 1 hai, wo theek hai. What is the largest angle of incidence theta 1 for which TIR occurs at the top surface? So, idhar kya hoga? Idhar ye ray jayega. Meri baat suno. कौन सा फिनोमेना होगा यहाँ पे रिफ्रैक्शन होगा रिफ्रैक्शन रे विल बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल हेलो यस सर ये थोड़ा बराबर बना लेता हूँ थोड़ा बराबर बना लेता हूँ हैं रे विल बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल सही यस सर हेलो यस सर ठीक है अच्छा कह रहा है कि ये सरफेस पे क्या होना चाहिए क्या होना चाहिए बेटा टीआर अच्छा मिनिमम टीआर होने के लिए ये थीटा सी होना चाहिए क्रिटिकल एंगल होना चाहिए बियॉन्ड थीटा सी तो अंदर घुसने ही वाला है वो तो मालूम ही है मगर मिनिमम अगर मैं नॉर्मल यहां से बनाऊं बेटा बच्चा तो यहां से कह रहा है इससे ये एंगल सी रहेगा तो ये रे ऐसे पास कर जाएगा क्रेस कर ले इक्वल टू यस हेलो समझ में आ रहा है मतलब वो अंदर घुस गया मतलब हमको हम लोग याद है ना पूरे जिंदगी में फिजिक्स में लिमिटिंग कंडीशन की बात करते हैं Yes, उसके अंदर तो आना ही है उसको हेलो हेलो यार इतना तो सबको मालूम होना चाहिए अच्छा ये 90 है तो अभी ट्रिग्नोमेट्री ये रहेगा 90 माइनस सी हेलो यस सर हेलो हेलो यस और नो यस कैन आई से म्यू 1 साइन आई 1 इज म्यू 2 साइन आई 2
म्यू वन को लिखो एन वन साइन थीटा वन इज म्यू टू एन टू साइन थीटा टू. थीटा टू इज व्हाट 90 माइनस सी. हेलो हेलो यस सर. एन वन साइन थीटा वन इज एन टू कॉस सी. अरे भाई हेलो यस सर. हाँ तो कैन आई राइट साइन थीटा वन will become n2 by n1 into cos c. cos c को लिख सकता हूँ मैं ऐसे लिख सकता हूँ 1 minus sin square c. हेलो हेलो ये cos c ना इसको ऐसे लिखा ना. अरे yes or no तो बोलो. yes sir. अच्छा sin c क्या होता है. sin c क्या होता है. refractive index of म्यू डेंसर अपॉन रेयरर. ऐसे मत करो म्यू रेयरर अपॉन डेंसर. यहाँ पे रेयरर कौन है. एन वन रेयरर है ना और एन टू डेंसर है ना. तो साइन सी की जगह एन वन बाय एन टू. ये सब क्यों कर रहा हूँ मैं समझ में आ रहा है क्या कर रहा हूँ मैं. हेलो यस सर. ये हो जाएगा वन माइनस एन वन स्क्वायर बाय एन टू स्क्वायर. डन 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 फिनिश्ड. ये मिल गया आंसर. हेलो तो दिस विल बी द एंगल ऑफ थीटा वन ना. यही तो मिलेगा साइन इनवर्स ऑफ. अर्जुन आपको समझा. अंडरस्टूड. आर्यन आप लोग को समझ में आ रहा है ना सब लोगों को. जो बोल रहा हो वो समझ में आ रहा है क्या. खुद से प्रैक्टिस तो करना पड़ेगा ना. प्रैक्टिस तो करना ही पड़ेगा. दैट इज नो ऑप्शन अदर देन दैट. द एंगल ऑफ मिनिमम डिविएशन with this much is equal to refractive index. मतलब minimum deviation मतलब क्या. delta m is equal to mu. क्या मांगता है. angle of prism. what is prism formula. ये एकदम neat वाला सम है. sin a plus delta m divided by 2 upon sin a by 2. but mu and delta m same है. बराबर है क्या. yes sir. कैसे लिखेंगे. क्या लिखेंगे यार. इसको मैं लिख सकता हूँ म्यू साइन. म्यू और डेल्टा एम सेम सेम है तो क्या करूंगा मैं. ए प्लस म्यू बाय टू. एक मिनट एक मिनट. द एंगल ऑफ मिनिमम डिविएशन इज इक्वल टू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. तो डेल्टा एम और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नहीं है. सॉरी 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 यार सॉरी. रिफ्रैक्टिव एंगल है वही मैं सोच रहा हूँ. ये क्या है. हेलो. अरे भाई म्यू नहीं है ए है ना. हेलो हेलो. अरे हाँ क्या. व्हाट. यस सर. इंडेक्स थोड़ी है तो इसको लिख सकते हैं साइन टू ए बाय टू. साइन ए बाय टू. अब ट्रिग्नोमेट्री लगाने का मालूम है ना. उसमें भी साइन ए कर चुके हैं शायद हम. सर टू ट्रिग्नोमेट्री टू साइन स्क्वायर ए बाय टू. टू साइन ए बाय टू इनटू कॉस ए बाय टू. यस सर. नीचे भी क्या आएगा. साइन ए बाय टू कांसी कट जाएगा. म्यू का वैल्यू रूट थ्री है और ये टू का टू नीचे आएगा. विल बिकम कॉस ए बाय टू. तो कॉस इनवर्स और रूट थ्री बाय टू कितना डिग्री होता है यार. ए थर्टी थर्टी. तो ए कितना हो जाएगा 60 डिग्री. यस सर. अरे टू था ना उसको मल्टीप्लाई करो ना. यस सर. यस सर. यस सर. यस सर. हेलो. ये तो नीट लेवल का सम है ना. ना बराबर गाई मत करना मेरी तरह. हेलो. यस सर. नो. हाँ भाई. गेटिंग इट. वी डन दिस सम. वी हैव डन दिस सम. ऑब्वियसली वी हैव डन दिस इन द सम अदर नंबर के साथ ऑब्जेक्टिव हम लोग. हाँ बट ये कर चुके हैं हम लोग. ये फेमस सम है नीट में आजकल पूछा जाता है एमएसटी सीटी नीट में. ओके ठीक है चलो 26 वाला भी कर लेते हैं यार. A ray is incident on the face of the prism is refracted and escapes through the adjacent face. What is the maximum permissible angle of the prism
if it is made by refractive index this much. Yaad hai? क्या कह रहा है ये कि रे एक यहां से निकल रहा है ऐसे जा रहा है बाहर निकल रहा है. हेलो यस सर. ये एंगल कितना होना मांगता है ताकि ये बाहर निकलता रहे. हेलो याद है मैंने आपको बताया था फॉर फॉर टी आई आर टू अकर एट द सेकेंड फेज दिस ए टू बी ग्रेटर देन टू सी. अगर रे को बाहर निकलना है तो दिस ए शुड बी लेस देन टू सी ना. लेस देन टू सी यस सर. ये कैन आई से द लिमिट विल बी ए इज इक्वल टू टू सी पर. ए इज इक्वल टू टू सी पर वो खड़ा कर देगा अंदर मार देगा बराबर है. और ए ग्रेटर देन टू सी पर तो अंदर जाने वाला है. तो टू सी सी को लिख सकते हैं बेटा साइन सी इज वन अपॉन म्यू और भी सी. हेलो सी को लिख सकते हैं साइन इनवर्स ऑफ. हेलो वन बाय म्यू. ये मिनिमम इतना होना होता है बराबर है क्या. साइन इनवर्स ऑफ वन बाय म्यू. म्यू कितना है 1.5. थ्री बाई टू. थ्री बाई टू का उल्टा क्या होता है 2/3. आंसर बराबर क्या. हेलो यस सर. अरे क्या हो रहा है समझ में आ रहा है. हेलो हेलो यस और नो बोलो. यस सर. सर ए मिनिमम मतलब इससे छोटा होना चाहिए ना एंगल. ए ये मैक्सिमम हो जाएगा ना सर. मिनिमम तो टी आई आर के लिए होगा. सॉरी दिस इज ए मैक्सिमम. ए मैक्सिमम इससे ज्यादा नहीं हो सकता है बराबर है क्या. यस सर. दिस इज नॉट मिनिमम दिस इज मैक्सिमम. हेलो इससे ज्यादा बढ़ाएगी तो रे विल अंडर टी आई आर. सो दिस इज ए मैक्सिमम. सॉरी ठीक है भाई. हेलो यस सर. यस सर. अब है ना. ठीक है 28 In a certain spectrum produced by glass prism, dispersive power. What is dispersive power? Hello? It is found that the refractive index of red color. Refractive index of violet color. What is the refractive index of yellow color? Ye to wahi hai. Omega ka formula kya hai? Mu v minus mu r upon mu y minus 1. Minus mu r upon mu y minus 1. Hello. Book kar sakte ho na? Hello. Yes sir. Bolo yaar. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Theek hai to I think so it is manageable only. Kar sakte ho ki aur karu? Hello, should I do more? Theek hai aap log karenge. Like a good sum to ek. गुड सम सब मैंने कर लिया है. एवरी ऑल द सम्स आर गुड ओनली दे आर डन. यू आर टेलिंग ना सम कांसेप्ट. देखो एक कांसेप्ट सिखाना है वो मैं आपको सिखा देता हूं. एक कांसेप्ट है मैं वो सिखा देता हूं आपको. उसको बोलते हैं एक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन. वो जनरली नीट वालों के लिए नहीं है पर ठीक है तो आप लोग बैठ के सीख लो थोड़ा कोई प्रॉब्लम नहीं. एक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन व्हिच इज गिवन इन डीसी पांडे फाइनल टच पॉइंट्स में दिया हुआ है. हेलो यस सर. गिव मी द पेज नंबर आल्सो. It is given page number 150. Hello. Yeah, आपको सिखा देता हूँ. इसको बोलते हैं एक्रोमैटिक कॉम्बिनेशन. क्या बोलते हैं बेटा एक्रोमैटिक कॉम्बिनेशन. ठीक है अब मेरी बात सुनो. क्या होता है कि एक लेंस है. सुनो मेरी बात दो मिनट में हो जाएगा. ये लेंस है सबको मालूम है ना यार. हेलो व्हाइट लाइट पास हो रही है यहां से मगर व्हाइट लाइट जब एक ग्लास स्लैब में जाती है तो डिस्पर्स हो जाती है. हेलो कैन आई से प्रिज्म. दिस लेंस इज आल्सो लाइक अ प्रिज्म ओनली ना. देखो तो ये प्रिज्म है. हेलो यस सर. यस क्या बोल रहा हूं मैं समझ में आ रहा है क्या. तो जैसे लाइट अंदर जाएगी वो प्रिज्म. प्रिज्म
का इफेक्ट आ जाएगा. प्रिज्म के इफेक्ट में क्या होता है, डिस्पर्शन आ जाएगा. मतलब हु विल बेंड द लीस्ट एंड हु विल बेंड द मोस्ट, रेड विल बेंड द लीस्ट एंड हेलो लीस्ट एंड वायलेट विल बेंड द मोस्ट. तो रेड का बेंडिंग सबसे लीस्ट होगा. कैन आई से दिस इज द फोकल लेंथ फॉर रेड एंड सबसे ज्यादा मुड़ा कौन, वायलेट. वायलेट फोकल लेंथ कम होगा, सही है क्या? Because focal length का फॉर्मूला तो मालूम है ना, F is equal to, याद है ना, mu minus 1 upon R1 minus 1 upon R2. Hello, can I say mu is inverse to F ना? Hello, क्या बोल रहा हूँ मैं यार? तो mu of violet अगर ज्यादा होता है mu red से, तो F violet कम होगा ना F red से. Hello, hey, समझा क्या? Yes sir. मतलब आपको व्हाइट लाइट पास हो रही थी, आपको कलरिंग पैटर्न दिख रहा है. आप जब स्पेक्टिकल्स पहनते हो, चश्मे पहनते हो, तो आपको क्या दिखाई देगा, आपको दिखाई देगा कलर हो रहा है यार. हेलो, तो उसके लिए इसको बोलते हैं ओके क्रोमैटिक एबरेशन. इसका टेक्निकल नाम क्या है, क्रोमैटिक एबरेशन. द डिफेक्ट ऑफ द लेंस, बोलते हैं इसको डिफेक्ट ऑफ. क्लियर है? हेलो, यस सर. ओके, हाँ भाई, दैट्स म्यू और यू सर. म्यू है ना, ये तो म्यू माइनस वन होता है, वो ये ऐसे ही लिख दो यार. हैं, ठीक है, म्यू टू बाई म्यू वन याद है ना, म्यू टू बाई म्यू वन माइनस वन. हाँ, यस. सर, आपने जो ऊपर जो लेंस का पार्ट्स बनाया है प्रिज्म की तरह, तो वहां पे लेके लेंस एक्ट्स लाइक अ स्मॉल प्रिज्म ना, जॉइंट टुगेदर. यस, ऑब्वियसली इट विल एक्ट. यस, हां, ओके ओके, या यस. अच्छा, अभी इसको निकालना है मुझे, ये इतना फैल गया ना भाई, ये क्रोमैटिक एबरेशन आ गया ना मेरा. हेलो, क्रोमैटिक एबरेशन फैल गया ना इतना, यस और नो? यस सर. हाउ मच इज द क्रोमैटिक एबरेशन? कैन आई से इट इज FR माइनस FV? Hello. How much is the length of the chromatic aberration? FR minus FV. Varna to ek hi point pe converge hota na. Are kya bol raha hu main, samajh nahi aa raha hai. Yes sir. Isko nikalna hai. Isko nikalna hai. Ye sab cheez ko mujhe kya karna hai ki, okay, chromatic nahi banana hai. Mujhe ek chromatic combination banana hai. Isko bolte hai achromatism. ये डिफेक्ट है, डिफेक्ट का सॉल्यूशन है ये क्रोमैटिज्म. ओके, वी यूज, अभी इसका डायरेक्ट रिजल्ट है. ओके, वी यूज टू लेंसेस इन कॉन्टैक्ट सच दैट ओमेगा वन अपॉन एफ वन प्लस ओमेगा टू अपॉन एफ टू, ये उसका कंडीशन का डिफेक्ट का सॉल्यूशन है, शुड बिकम इक्वल टू जीरो. ओमेगा क्या है, डिस्पर्सिव पावर ऑफ द फर्स्ट वन अपॉन फोकल लेंथ ऑफ द फर्स्ट वन plus dispersive power of the second one to the focal length of the second one should become equal to what sir? Zero. Zero. इसके proof proof उसमें जाना नहीं है, चाहिए तो मैं भेज दूंगा proof आपको. इसमें नहीं है, दूसरी book में है proof. मगर ठीक है, उसे फर्क कुछ पड़ता नहीं है. Hello. Hello. Yes sir. Yes sir. अच्छा. अच्छा, ये जीरो होना है, इसका मतलब क्या होता है? इसको थोड़ा चर्चा इस पे करते हैं. वी विल डू सम चर्चा ऑन इट. ओके, कैन आई से ओमेगा वन एंड ओमेगा टू अगर पॉजिटिव हुए, दोनों पॉजिटिव हुए, तो फोकल लेंथ एफ वन एंड एफ टू शुड बी ऑपोजिट टू ईच अदर. हेलो, यस सर. अरे भाई, दोनों को माइनस करके जीरो बनना है. यस और नो? दैट मीन्स एफ वन एंड एफ टू शुड बी विद साइन. Which sign? Opposite sign, na? Hello. Yes, opposite sign. Obviously, yes, it should be opposite sign. Getting it? अच्छा, एक concept याद रखना, और एक extra चीज़ है जो मुझे बताना है. Always remember, omega for crown glass is less than omega for flint glass. Result है, याद रखना. Omega for हेलो, ये रिजल्ट है, याद रखना है. यस सर. ओमेगा किसका छोटा है, क्राउन का, तो एफ किसका छोटा होना चाहिए, क्राउन उसका ही छोटा होना चाहिए, बिकॉज़ ओमेगा अपॉन एफ इज अ कांस्टेंट ना,
अरे छोटो अपॉन छोटो इज बड़ो अपॉन बड़ो शुड कैंसिल ना मैथमेटिक्स हेलो getting it or not what am I trying to tell you hello yes sir omega of crown is chota so f of crown should also be chota because chota upon chota minus bada upon bada will cancel na hello varna sab dispatch disruption ho jayega na idhar udhar getting it hello yes sir ek kaam karta hai chodo yaar ek sum karte hai iske upar ek sum karta hai एक मिनट मुझे देख लेने दो कौन सा सम है 30th सम है 30th सम एक मिनट मुझे देख लेने दो एक्रोमेटाइजेशन इज नोन एज व्हाट सर इट इज रिमूव एक्रोमेटिज्म इज द सॉल्यूशन टू द डिफेक्ट ऑफ क्रोमेटिक एबरेशन हेलो यस सर ये देखो इधर मैं बताता हूं क्वेश्चन पढ़ो जरा क्वेश्चन पढ़ो 30 एन एक्रोमेटिक कन्वर्जिंग लेंस ऑफ फोकल लेंथ 150 इज मेड बाय कंबाइनिंग थिन एंड Splint and crown lenses, बराबर हेलो जब भी एक क्रोमेटिक कॉम्बिनेशन की बात करेगा ना ओमेगा वन अपॉन एफ वन प्लस ओमेगा टू अपॉन एफ टू शुड बिकम इक्वल टू जीरो मतलब क्रोमेटिक एबरेशन हो रहा था उसको निकालने के लिए मैंने एक क्रोमेटिक कन्वर्जिंग लेंस डाला हेलो गेटिंग इट हेलो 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 यस और नो यस सर सुनो हाँ अभी मेरी बात कैलकुलेट द फोकल लेंथ ऑफ बोथ द लेंसेज एंड द पॉइंट आउट विच डाइवर्जेंट पॉइंट आउट विच इज डाइवर्जेंट इफ द रेशियो ऑफ डिस्पर्सिव पावर ऑफ फ्लिंट टू क्राउन इज 3/2 ओके नाउ पे अटेंशन टू मी कैन आई से ओमेगा फ्लिंट टू ओमेगा क्राउन इज हाउ मच बोलो जल्दी 3/2 तो फोकल लेंथ विल आल्सो बी इन द सेम रेशियो अभी तो थोड़ी देर पहले से बताया हेलो ये मिला गया यस सर सही है ना बिकॉज जिसका ओमेगा बड़ा उसका एफ बड़ा जिसका ओमेगा छोटा उसका एफ छोटा गेटिंग इट हेलो यस सर ओके कैन आई से अगर वन को हम लोग फ्लिंट पकड़ते हैं एंड टू को हम लोग क्राउन पकड़ते हैं Can I say F flint upon F crown? That is F1 by F2. Is 3/2? Hello? Yes, sir. Hello, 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 hello. Yes or no? Yes, sir. But one should be minus and other should be plus. Ye toh maloom hai aapko concept? Can I say yes, magnitude of F1 is 3/2 times magnitude of F2? Obviously, one should be minus and other should be? Plus. बट आपको एक बात पता चल गई कि दोनों को मिलाकर कौन सा लेंस बनाया कन्वर्जेंट लेंस दोनों जो एक क्रोमेटिक कॉम्बिनेशन था ना ये वाला इन दोनों को मिलाया तो कौन सा लेंस मिला मेरे को हेलो कन्वर्जेंट कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ क्या होता है पॉजिटिव पॉजिटिव है सुनो अभी मेरी बात ये कॉम्बिनेशन है अभी इधर देखो मेरी बात सुनो कैन आई से 1 अपॉन एफ नेट इज 1 अपॉन F1 प्लस 1 अपॉन F2 अब ये F1 F2 का रेशियो है मुझे आप बताओ अगर ये रिजल्टेंट पॉजिटिव आना है तो F1 पॉजिटिव है कि F2 पॉजिटिव है बिकॉज नेचर के अकॉर्डिंग 1 प्लस 1 माइनस होना मांगता है तो अभी मुझे आप बताओ कि कौन सा पॉजिटिव रहेगा मैथमेटिक्स के अकॉर्डिंग बिकॉज आंसर को पॉजिटिव आना है हेलो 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 आई हैव टोल्ड यू अ वेरी नाइस क्वेश्चन हाँ बोलो जल्दी बोलो यस F2 शुड बी पॉजिटिव क्योंकि जितना छोटा नहीं जितना छोटा नंबर यार ये डिनोमिनेटर में है अरे क्या कह रहा हूँ मैं यार हेलो तो अगर F2 F है तो कैन आई से दिस इज नथिंग बट ये 1.5 F2 दैट इज कैन बी रिटन एज -1.5 F2 will become 1 upon f net ab dekho ye positive hi aayega na arjun yes or no beta denominator mein jitna number bada utna number chota hello yes sir using f1 plus f2 yeah did you understand are yaar question achromatism ka itna hi tha baad mein to usne palti mara idhar barabar hai kya ye to aata hai hum logo yeah what is happening yaar what is happening
अच्छा यहाँ से F2 का वैल्यू, F और F, F का वैल्यू आपको मिलेगा 50 सेंटीमीटर, तो F1 कितना रहेगा? -1.5 इंटू 50 सेंटीमीटर, हेलो दैट इज -75 सेंटीमीटर, हेलो, और ये F2 मिल गया ना, गेटिंग इट? यस सर, द F2 देयर, गॉट इट, मिल गया ना आंसर ये, हेलो, तो कैलकुलेट द फोकल लेंथ ऑफ ईच लेंस, मिल तो गया आंसर. सर F2 इज F, ओके वही तो कर रहा हूं मैं, सही तो है. यार हेलो हेलो हेलो, यस सर, सो दैट 150 या व्हाट हैपेंड सर, सो 1 अपॉन F नेट, सो F नेट वी विल पुट एज 150, विल बी 150 ना, ओके ओके, हां हां समझ गया यार, तो ठीक है. या या सर, आपने F2 इक्वल टू, हां हां ओके ओके, नो प्रॉब्लम, कुछ भी नहीं लिखा है मैंने. हेलो F को X के टर्म में लिया, ये तो मेरा नॉर्मल सम है ना भाई, ये तो सिनॉप्सिस तक पढ़ाई है ना हम लोग ने यार, खाली ये चीज न्यू थी ना. हेलो, आपको ये भी चीज पता है कि जितना नंबर छोटा उतना नंबर बड़ा डिनोमिनेटर में, यस और नो? तो अगर डोमिनेंट हम लोग को प्लस चाहिए तो ऑब्वियसली डिनोमिनेटर में माइनस साइन बड़ा होना चाहिए ना. yeah. ये यही सम है, यही सिखाना था मुझे, ठीक है. So therefore, first lens will be divergent. हाँ, obviously first lens will be divergent and made up of which glass? Flint glass. Getting it? Yes, sir. Flint divergent and second वाला रहेगा crown convergent. Hello. Yes, sir. Yes, sir. अभी इसके आगे एक और कोई सम अच्छा वाला नहीं है. I hope you have understood. Thank you very much. So. ठीक है? हाँ भाई. सर एक्चुअली मतलब कैसा कि दे आर मेकिंग द लेंस और डिफेक्ट आया तो उसके ऊपर एक और लेंस लगा, ऐसे होता है? हाँ हाँ हाँ, एक लेंस बनाया, एक लेंस से जब व्हाइट लाइट पास किया तो वो डिफेक्ट आ रहा था, तो डिफेक्ट को निकालने के लिए वो लेंस के अंदर एक क्रोमेटिक कॉम्बिनेशन डाला, बट द रिजल्टेंट इज एक्टिंग लाइक अ कन्वर्जिंग लेंस. हेलो, गेटिंग इट व्हाट्स हैपनिंग? यस सर, सो बट देन द लेंस विल बिकम थिकर ना. हाँ, तो let it be thicker ना इधर. अच्छा, okay. उससे क्या करना है? So that's what you have to find, right? Like it should be concave or like a convex lens, like that. It should be the convex lens. It should be convex lens. Hello, ये बोला है ना, convergent है finally. हाँ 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 हाँ. तो है, it is convergent finally. So practically it's difficult to make a lens proper than correct. एक lens आप लोग नहीं बना सकते. देखो क्या हुआ. देखो पहला वाला lens कौन सा था? Con. ये कौन सा था? कॉनकेव. तो पहला वाला लेंस ऐसे बनाया उसने और दूसरा वाला लेंस ऐसे बना दिया. हेलो, और इधर से जब रे आई, इधर से जब रे ऐसे आई तो वो एफ नेट पे जाके मिली, एंड एफ नेट विल बी हाउ मेनी मीटर? हेलो, क्राउन मतलब द फर्स्ट वन एंड द फ्लिंट इज द सेकंड. हां, वो मटेरियल होता है ना. हां हां, मटेरियल क्राउन ग्लास और फ्लिंट ग्लास मटेरियल होता है. हेलो, यस सर, सो मतलब एक लेंस यूज किया सिर्फ तो ये क्रोमेटिक एबरेशन आएगा. एबरेशन आएगा भाई, एबरेशन आएगा सर. सिर्फ कॉन्वेक्स में आता है कि कॉनकेव में भी आता है? सब में, दोनों में आता है, दोनों में आता है. ये भी जो चीज है, ये भी तो प्रिज्म है, ऐसे प्रिज्म है ना, ठीक ना? हेलो, यस सर, दिस इज आल्सो प्रिज्म, विल बी अ डाइवर्जेंट प्रिज्म, तो पीछे मिलेगा, तो क्रोमेटिक एबरेशन पीछे आएगा, इधर ऐसे, इधर, अंडरस्टैंड? So, मतलब स्पेक्टिकल्स के लिए जो लेंस बनाते हैं वो वैसे मतलब कंबाइन करके, कॉम्बिनेशन ऑफ टू. अभी तो बहुत मॉडर्न टेक्नोलॉजी आ गया, पहले जमाने में जो मोटे चश्मे होते थे ना, हेलो, उसकी बात हो रही है यार. आज तो कुछ मॉडर्न टेक्नोलॉजी, दैट आई डोंट हैव एनी आईडिया अबाउट दैट थिंग, बट आज कल जो लेंसेज है उसमें मटीरियल भी पतला हो चुका है ना, दे आर नॉट यूजिंग लेंस, दे आर यूजिंग समथिंग एल्स. हेलो, यस सर, यस सर, ये तो पहले जमाने की बात है, वो मोटे मोटे चश्मे होते थे, रिमेम्बर? दैट इज द कंडीशन विच इज. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Chalo, thank you very much. Bye. Bye, sir. Bye, sir. Thank you. Bye. Bye. Bye.